छोटी सी जिंदगी है, शौक नहीं गुरूर पालेंगे। कि छोटी सी जिंदगी है, शौक नहीं गुरूर पालेंगे। और बेटा हम अपनी पे आ गए ना, तुझे तेरे घर से ठालेंगे। तेरा बाप आया। हिफाजत दुश्मनों से तो कर लेते, हिफाजत दुश्मनों से तो कर लेते, कोई अपना दुश्मनी पे उतर गया है, कोई अपना दुश्मनी पे उतर गया है। और मेरे हक में जो दलीलें थी फिजूल है अब, मेरे हक में जो दलीलें थी फिजूल है अब, मेरा गवाही देने से मुकर गया है। इतनी अकड़ किस बात की बे, तुमने ऐसी तो कोई बात नहीं। कि इतनी अकड़ किस बात की बे, तुमने ऐसी तो कोई बात नहीं। और हम तुम्हारे मुंह लगे, तुम्हारे, अब तुम्हारी इतनी औकात नहीं। तेरा बाप आया।